हेलो, नमस्कार। मैं हंसराम शर्मा एक नई दवाई लेके आया हूँ फार्मूला, जो हमारे बुजुर्ग लोग रात दिन खांसते हैं खुल खुल करके, तो उनके लिए मैं लाया हूँ सबसे बड़ी दवाई जहाँ कहीं बगीचा होता है वहाँ मिलेगी, आश्रम हो वहाँ मिलेगी, नदी के किनारे नहीं मिल सकती। तो दवाई शहद से खाओ। शहद से खाने में खांसी तत्काल चली जाएगी। केवल 2-3 दिन बाद खाने से खांसी एकदम जड़ से समाप्त। और शहद असली होना चाहिए। देखो, दवाई मैं आप लोगों को दिखा दूं, अपने घर में बनाओ और खाओ, किसी के पीछे मत दौड़ो। ये है, देखो, देख लो इसको आराम से, खूब पहचान लो क्या चीज़ है ये। इसको स्टील के बर्तन में जलाओ, पहले सुखाओ और फिर जलाओ। जला के राख हो जाए, होने के बाद शहद मिलाओ, आराम से चाटो सुबह शाम। ठंडा पानी नहीं पीना, गर्म पानी पीना चाहिए। खांसी एकदम जड़ से चली जाएगी। धन्यवाद वीडियो देखने के लिए, और वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर देना।